0 इंटू 8.2 का आपको डायमेंशन देखने को मिल सकता है। इसमें प्यारा सा डिस्प्ले आपको मिलेगा, एमोलेड का डिस्प्ले रहेगा। अगर रेजोल्यूशन की बात करें तो आप हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे आप लोग। आज मैं बात करने वाला हूं ओप्पो के नए स्मार्टफोन बारे में, जो कि ओप्पो ने एक न्यू सीरीज में फ़ोन लॉन्च किया है जिसका नाम है ओप्पो रेनो 10 प्रो प्लस। आज इसी बारे में बात करेंगे, क्या इसके फीचर्स है। ये फ़ोन आपको 5G स्मार्टफोन है। आज इसी बारे में बात करेंगे क्या इसके फीचर्स है। बने इस वीडियो में लास्ट तक, बहुत ही कमाल के वीडियो बनने वाली है। एक बात और, अगर आप लोग पिछली वाली वीडियो नहीं देखे होंगे ओप्पो रेनो 10 प्रो का, पहले जाकर वो देख लीजिए। उसके बाद ये देखिए, कुछ सिमिलर है, बहुत सारे सिमिलर है इसमें, स्पेसिफिकेशन कुछ अलग है, तो मैं इसमें बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बात करते हैं इसके डायमेंशन से, तो आपको 163.0 इंटू 74 को फुल HD प्लस का आपको रेजोल्यूशन देखने को मिल सकता है। डिस्प्ले टाइप्स की बात करें तो आपको एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल सकता है। एंड अगर साइज़ की बात करें तो 6.7 इंच का आपको डिस्प्ले देखने को मिल सकता है। साथ में आपको 194 ग्राम का आपको वेट देखने को मिल सकता है। हैवी है फ़ोन, लेकिन ज़्यादा हैवी नहीं है, हल्का फ़ोन है। काफ़ी बेहतरीन तरीके से आप लोग इसे लेकर चल सकते हैं। अगर बैटरी बैकअप की बात की जाए तो आपको 4700 mAh की बैटरी बैकअप देखने को मिल सकता है। इसमें फास्ट चार्जिंग का आपको सपोर्ट देखने को मिल सकता है। एंड आपको सुपर V6 आपको चार्जिंग का देखने को मिल सकता है। अगर PPI की बात करें तो आपको 394 PPI पिक्सल पर इंच का आपको देखने को मिल सकता है। अगर कैमरा की बात करें तो आपको रियल ट्रिपल कैमरा देखने को मिल सकता है। जो फर्स्ट कैमरा रहेगा आपको 50 मेगापिक्सल का, एंड जो सेकंड कैमरा रहेगा आपको वो 64 मेगापिक्सल का, एंड जो थर्ड कैमरा रहेगा आपको 8 मेगापिक्सल का देखने को मिल सकता है। कैमरा काफ़ी क्वालिटी, काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से आप लोग वीडियो रिकॉर्डिंग एंड शूट और फोटो क्लिक कर सकते हैं। काफ़ी बेहतरीन तरीके से आप लोगों का फ़ोन ज़बरदस्त तरीके से है। बात करते हैं फ्रंट कैमरा की, तो आपको 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है। फ्रंट कैमरा भी काफ़ी बेहतरीन तरीके से है और काफ़ी ज़बरदस्त है। फ़ोन के हिसाब से बहुत ही क्वालिटी इसमें ज़बरदस्त तरीके से है। अगर चार्जिंग की बात करें तो आपको 100 वाट का इसमें चार्जिंग देता है, जिसमें फास्ट चार्जिंग और क्विक चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। इसमें 100 वाट का आपको चार्जिंग दिया गया है, जाकि आपका फ़ोन जल्दी आपको चार्ज हो जाएगा। ठीक है, बात करते हैं अदर फीचर्स की। आपको HTML5 का आपको ब्राउज़र देखने को मिल सकता है। एंड अगर आर्किटेक्चर की बात करें तो आपको 64 बिट का आर्किटेक्चर देखने को मिल सकता है। एंड आपको 6nm का आपको आर्किटेक्चर देखने को मिल सकता है। और फैब्रिकेशन की बात करें तो आपको 6nm का फैब्रिकेशन देखने को मिल सकता है। एंड अदर फीचर्स की अगर बात किया जाए, साथ में आपको 16 GB का आपको रैम देखने को मिल सकता है। एंड अगर इंटरनल स्टोरेज की बात की जाए तो 256 GB का आपको इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल सकता है। इसमें स्पेंड करने का तरीका नहीं दिया गया है, नॉट एक्सपीरियंस। आप इसे एक्सपेंड नहीं कर सकते मेमोरी को। एंड अगर इंडिया में इसकी प्राइस की बात की जाए ओप्पो रेनो 10 प्रो प्लस के, तो आपको 54,999 रुपये का इसका प्राइस इंडिया में देखने को मिल सकता है। ये जल्द आपको इंडिया में देखने को मिल सकता है, आप इसे ले सकते हैं। इस फ़ोन का मैं जल्द ही अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, रिव्यू तो कर दिया। बस मुझे सपोर्ट कीजिएगा, लाइक कमेंट से कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन जो प्रेस करिएगा ताकि हर वीडियो नोटिफिकेशन जल्द आपको मिलता रहे। मिलते अगले वीडियो में, आज के लिए इतना ही। थैंक यू फ्रेंड, जय हिंद, जय भारत।